का गुड मॉर्निंग हो गया है? सादा गंजी तो पीला गंजी। मिष्टी का गुड मॉर्निंग हो गया है? मिष्टी गुस्से में है? नहीं है? मिष्टी को मजा आता है नानी करती है तो? कहाँ देखती है मिष्टी? हाँ, वो तो भागवे ना करते। जो क्या हुआ? हमने तंग तो नहीं क्या हुआ? भागो भागो हो रहा है, भागो भागो। नानी क्या करा रही है? भागो भागो। किसको सर्दी हो गया है? जिसका सर्दी नहीं ठीक हो रहा है कौन है वो? कौन है? ये क्या की है तुम? न छोड़ ली है जो? कल नाखून काट ली फिर से। हाँ, हाथ मारती है। दवा देते हैं तो हाथ मार के भगा देती है कि मेरे को नहीं पीना। खर खर करना है। देखो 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 घुसे जा रही है कहाँ। अरे अरे नानी उल्टा लटका देगी तुमको, समझी ना? नानी तुमको लटका देगी। डर लगा? डर लगा? ठीक है, अपन रहा चाची की भी टाइम पास। अपन दोनों को टाइम रहा नाना नतनी नानी अपन माई के भेज दिया। हाँ भेज दिया। भेज देबू तो भेज देबू ना? हाँ भेज दिया। हाँ, भेज दिया माई के तो चल जा अपन हमर बाप। बोले के मतलब है कि खाना के दे रहे तब की कहो कि अभी रखबो 6 महीना होकर की अभी रखबे नतनी के आ मायो के रखबे आ जब हमार कुछ तनी बड़ा हो जेते तब जा तब कभी अपन जा की ठीक ना? ठीक ना हो तब हम नतनी के बोलते रात में ले जा हमरा से नहीं तो हमरा से नहीं हो तो ले जा अपन नतनी के की तन जा तनी मौसी के गोदी में तन जा सुसु पोटी कर दियो। नानी की गोदी में अब नहीं निकलियो जा। मैं इधर से रहेगा नहाने जाओगी तो फ्री है, नहीं जाके तो छोड़ देते तेरे को। क्यों? हाँ तेल लग गया तो सोना है क्या? नहीं सोती है अभी। हाँ नहीं सो जाना नहीं अभी नहीं अभी तन खेल ला तन नहा लिया फिर तन तेल सुखै छे तन नहा लिया। पुचू अब रौदा में चल जा, रौदा हो गले। क्या हुआ? कुछ निकाल बहू की इशारे समझो कोड वर्ड। तन ऐसा रौदा में दे दही का ना रौदा उगल ये सब। कहो मौसी बोलो कुछ पहचान रहे के है मौसी। हाँ क्यों रोना आ रहा है? मैं इसको ये करूंगी तो तू बीच में ये छोड़ देख प्रभाकर भैया रुला दे रहा है। खुद मेरा न लगा तो उसका पैर हिला रहा था इसलिए। तो जब बड़ी होगी ना इसी छोटे छोटे पैरों से तुझे मारेगी। बड़ी होगी तो छोटे छोटे पैर से मारेगी। बड़ी होगी मैं उससे भी बड़ा हूँ। बड़ी होगी मतलब उसको जब थोड़ा अक्ल आएगा इसी पैर से अपना हथियार बनाए। गुड जॉब बच्ची, मौसी बहुत खुश हो गया कि तूने मौसी का जगह अच्छा कर दिया। नींद टूट गया हाँ बच्चा। Tira, come on. Hey. Uठ. Uठ. खाली साइकिल साइकिल
खाली साइकिल साइकिल। मतलब हम चले। एक गियर बदला, मेरी जिंदगी बदल गई। इस गियर को बदल के तुम्हारी जिंदगी बदल दूंगा। गुडी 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 गुडी। नहीं करने दे रही है, देखो नहीं करने देती है, नहीं करने देती है। और चिंगरो तुम्हारा शुक्रिया, तुमने इस लीवर का गियर चेंज करके कहानी को नया मोड़ दिया। वाह, पत्थर नीचे आ गया। आज मिष्टी ने पूरा दिन क्या किया? आज क्या किया मिष्टी ने? आज सो के उठी, आज जल्दी उठी है ना बच्चा, फिर जल्दी जल्दी बम कर देना। नानी ने मसाज कर दिया, नहला दिया, फिर मिष्टी सो गई झूले में। उसके बाद फिर मिष्टी ने खाना खाया, फिर ऊपर नानू के पास गई। हाँ देखो, हाँ कहती है। फिर मिष्टी नीचे आई और मम्मा के साथ फिर सो गई। अभी खेल रही है भैया के साथ। भैया क्या कर रहे हैं? भैया बिजी है टीवी देखने में। ओछो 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 ओछो, ओ छींक दिया। 10वीं के बोर्ड में छगन मगन गगन फिर से सताएंगे ऑगी को अगले एपिसोड में। वाह, मेरे पापा को सब कहते हैं मिस्टर और मेरी मम्मी को कहते हैं मिसेस। इस कहानी का नाम है Who's Turn to Do the Dishes। अभी बज रहे हैं 7। मिष्टी 10 बजे तक बस जगे रहो बच्चा, फिर तुमको सुला देंगे, ठीक है? कोशिश करो कोशिश करो कोशिश करो 10 बजे तक जगने का। देखो कैसी मम्मी है, लेट नाइट तक तुमको अलाउ कर रही है। तुमको खुश होना चाहिए। जब तुम बड़ी हो जाएगी तब तुमको जल्दी सुला दिया करेंगे, ठीक है? ठीक है। तुमको सबसे पहले क्या बोलना सिखाएंगे पता है? सबसे पहले तुमको ओरे रात हुआ नहीं कि कुत्ते लोग भौंकने लग गए, और इनका भौंकना सुन के मिष्टी को क्या होता है? हंसी आती है। तुमको सोना नहीं है? सोना नहीं है बेटू को? ओ बाबा, एकदम से एनर्जी आ गया ना, एक्टिव हो गई है। सोना नहीं है? हाँ हाँ, देखो तो बदमाश को, इसकी आंख में एकदम नींद नहीं है। नहीं तो कैसे मुंह बनाती है? इसको मम्मा दिख रही है वहाँ भी और यहाँ भी। मम्मा कहाँ है बेटू? देख लो, फेंक दिया इसने फेंक दिया। इसको बहुत पीटेंगे, इसको बहुत पीटेंगे। इसको फिर से साइकिल याद आ रही है। नो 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 नो, अंदर आओ, इसके अंदर। माना कि ज़्यादा ठंड नहीं है, बट ठंड है, बच के रहो। अरे देखो तो इसको जरा। मम्मा कहाँ है बेटू? मम्मा कहाँ है? अरे बाबा, अब मम्मा ऐसे पकड़ के सोए रहेगी। रुको तुम। पापा से डांट सुना दूँ? पापा से डांट सुनना है? हाँ हाँ हाँ, पापा से डांट सुनना है। पापा कहाँ है? पापा ने बात किया मिष्टी से? तो मम्मा का है? देखो उसने फिर से फेंक दिया। तुमको अपना मुंह अच्छे से पता है क्या? तुम अपना मुंह देख के हंस रही है? अजीब दिखाओ।
थक के सो भी जा, 12 बजने को है। आज भी 3 बजे तक जगेगी? 3 तक जगाएगी? छोटे बच्चे लोग ऐसे करके उल्टी करते हैं, डरने वाली कोई बात नहीं होती है। उनको ठंड लग गई होती है या फिर मुंह में थोड़ा सा दूध होता है वो निकालते हैं, या बहुत सारे रीजंस होते हैं, बट डरने वाली बात नहीं होती है। और उनको हिचकियाँ बहुत सारी आती है, दिन में 5-6 बार आती है, वो भी नॉर्मल बात है। बढ़ता हुआ बच्चा है ना। साइकिल साइकिल। अब सोएगी, अब सोएगी। तो बोल दो बाय, गुड नाइट, मैं चली। बोलो ऐसे के साथ ख़त्म करते हैं, बाय। बोलो एक मुक्का मारूंगी, जिसने लाइक नहीं किया उसको मैं एक मुक्का मारूंगी, इसलिए भूलना मत लाइक करके जाना।